आज हम इस वीडियो में देखेंगे बोया माइक BY-M1 के बारे में रिव्यू करने वाले हैं। 2 दिन पहले फ्लिपकार्ट से परचेस किया था, फाइनली आज मिल चुका है। छोटे यूट्यूबर के लिए बहुत बेस्ट माइक है ये, आप भी यूज करिएगा। जैसे छोटा नया चैनल बनाए हैं अभी, उसके लिए अच्छा है ये। देखते हैं इसमें क्या क्या मिला है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसको ओपन करते हैं, देखते हैं इसमें क्या क्या दिया है। एक बोया का पाउच है, इसी में माइक है। इसका लेंथ देख सकते हैं, काफी बड़ा है माइक का। इसको रखते हैं साइड। बोया का स्टिकर है। बोया का वारंटी कार्ड है। ये कुछ पेपर है, पढ़ने के लिए दिया है। और इसमें बैटरी लगाना पड़ेगा। बैटरी इसका ये रहा। माइनस प्लस दिया है, इससे बैटरी लगेगा। बैटरी लगाने के बाद इसको कस देते हैं। अभी ये स्मार्टफोन पे है, इसी पे रिकॉर्ड करना है। ये ऊपर में कैमरा के लिए दिया है, DSLR कैमरा के लिए। बीच में ऑफ हो जाएगा। ये DSLR कैमरा के लिए क्लिप्स दिया है। क्लिप्स इसमें लगाना है और ये भी लगाना है। जब कैमरा यूज करिएगा तो ये क्लिप अपने शॉट में लगाना है, ठीक है। और इसको यूज करने के बाद हमेशा ऑफ रखिएगा। जब यूज करना है इसको नीचे कर देना है स्मार्टफोन पे, तभी जाकर रिकॉर्डिंग उठाएगा। ये ऊपर जो है ये DSLR के लिए दिया है। यूज करने के बाद इसको कभी भी ऑफ करके रखना है बीच में, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा प्लीज़।